नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। जालंधर के खिंगरा गेट क्षेत्र के पास एक खंभे में लगी आग, जानी नुकसान से रहा बचाव। श्री गुरु रामदास जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर सचखंड श्री दरबार साहिब में हुई आतिशबाजी, उमड़ा संगतों का सैलाब। जालंधर के लांबड़ा में एक व्यक्ति को गोलियां मारने वाले दो शूटर्स सहित गिरोह के तीन लोगों को पुलिस ने किया काबू। तीन पिस्तौल, छह रौंद, एक थार गाड़ी की बरामद। अरब हलचल विस्तार से। जालंधर के खिंगरा गेट क्षेत्र के पास एक खंभे में आग लग गई, जिसके बाद इलाका वासियों ने इसकी सूचना फायर ब्रिगेड को दी, जिसके बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। इस संबंध में जानकारी देते हुए फायर ब्रिगेड के अधिकारी ने बताया कि जैसे ही उन्हें आग लगने की सूचना मिली तो वे अपनी टीम के साथ तुरंत मौके पर पहुंच गए और जल्द ही आग पर काबू पा लिया गया। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट। मेरा नाम फायरमैन अमनीश हुंदी है जी। सानू अपने 10 बजे के तकरीबन 10-12 मिनट की तलाह आई कि इतने खिंगरा गेट के कोल बिजली के खंभे में आग लगी हुई है। असी तुरंत नाल ही एक अपने छोटी मिनिया था योदा तो अपने क्रू लै गए, उत्थे स्टाफ मुक्के पहुँच के अग भी काबू पाया गया। बिजली तारों आ गई, पानी चला काबू पाया गया। नहीं, जानी नुकसान हुआ सर। अग सर लगी हुई थी बिजली तारों मेन तारा जा रही है सप्लाई, एक तार टुट भी गई है, तो मौके पर बिजली वाले बुलाया गया। श्री गुरु रामदास जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर संगतों ने सचखंड श्री हरिमंदिर साहिब में माथा टेक आशीर्वाद प्राप्त किया, तो वहीं शिरोमणि कमेटी द्वारा श्री गुरु रामदास जी का प्रकाश पर्व धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान सचखंड श्री हरिमंदिर साहिब में संगतों ने दिए जलाए और शिरोमणि कमेटी द्वारा शानदार आतिशबाजी की गई। इस अवसर पर संगतों का कहना था कि वे अपने परिवार के साथ यहां पहुंचे हैं, यह अलौकिक नज़ारा देखकर मन को बहुत खुशी मिली है और ऐसा नज़ारा जिंदगी में कभी कभी ही देखने को मिलता है। उन्होंने कहा कि वाहेगुरु सब पर मेहर करे। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। ਧੰਨ ਧੰਨ ਰਾਮਦਾਸ ਗੁਰੂ ਜਿਨ ਸਿਰਿਆ ਥੱਲੇ ਸਵਾਰਿਆ, ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਕਰਾ ਮਾਤਾ ਸਿਰਜਣ ਹਾਰੇ ਤਾਰਿਆ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਆ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਆਏ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਆਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਅਲੌਕਿਕ ਨਜ਼ਾਰਾ ਆ, ਆਤਿਸ਼ਬਾਜੀ ਦਾ ਉਹ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਧਰਮਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਈਦਾ ਵਾ, ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਵਾ ਕਿੱਥੇ ਸਭੇ ਥਾਵ ਨਹੀਂ ਤੁਲ ਜਿਹਾ, ਇਸੇ ਹੀ ਨਜ਼ਾਰਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਸਾਲਾਨਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਜ਼ਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਆਤਿਸ਼ਬਾਜੀ ਦਾ ਮਿਲਣ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਆ। ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ ਵਾ, ਬਹੁਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਲਈਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਨੁੱਖਤਾ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਆਪਣੀ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖੇ, ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੋ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਰਗੀ ਜਿਹੜੀ ਨਿਆਮਤ ਆਈ ਸੀਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਦੇ ਸਿਹਤਮੰਦ ਰੱਖੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਰਾਮਦਾਸ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸਿਰਿਆ ਦਿਨਿਆ ਸਵਾਰਿਆ, ਪੂਰੀ ਹੋਏ ਕਰਾਮਾਤ, ਆਪ ਸਿਰਜਣ ਹਾਰੇ ਤਾਰਿਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ। ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਆ ਕੇ, ਇੱਕ ਮਨੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ ਵਾ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਸਜਾਵਟ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਆ, ਆਤਿਸ਼ਬਾਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਆ, ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਵੇਖ ਕੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਭਾਵਨਾ ਵੇਖ ਕੇ, ਇਕੱਠ ਵੇਖ ਕੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੀ। ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲਾਈਵ ਚੱਲ ਹੀ ਰਿਹਾ, ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਵੇਖ ਕੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੀ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵੀ ਆਤਿਸ਼ਬਾਜੀ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਸਜਾਵਟ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵੇਖਣ ਯੋਗ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਨਮੋਹਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਸਜਾਵਟ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ, ਅਤੇ ਆਤਿਸ਼ਬਾਜੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਹੋਈ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਵੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਤੇ ਆਇਓ, ਕੀ ਮੰਗਿਆ ਅੱਜ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਬਸ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਕਿ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨ, ਆਪਣਾ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਬਖਸ਼ਣ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖਣ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਜੇ ਤੁਸੀਂ? ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਈ ਐਮ ਫਰੋਮ ਟੋਰੋਂਟੋ, ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਸੁਰਿੰਦਰ ਗਾਂਧੀ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਸੀਇੰਗ ਦਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਐਂਡ ਲਾਈਟਿੰਗ ਐਂਡ ਸੰਗਤ। ਇਤਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਹਾਰਟ ਬਲੋਇੰਗ ਐਂਡ ਮਾਈ ਹਾਰਟ ਇਜ਼ ਥਰੋਵਿੰਗ ਐਂਡ ਰੀਅਲੀ ਇਸ ਅਨਬਿਲੀਵੇਬਲ ਐਂਡ ਅਨਐਕਸਪਲੇਨਬਲ। ਬਹੁਤ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ,
ਗੋਲਡਨ ਟੈਂਪਲ ਦਾ ਇਹ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਦੀ? ਨਹੀਂ, ਵੀ ਕੇਮ ਮੈਨੀ ਟਾਈਮ ਬਿਫੋਰ ਬਟ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਫੋਰ ਦਾ ਗੁਰਪੁਰਬ। ਯੈਸ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ। जालंधर के लांबड़ा में कुछ दिन पहले ट्रैक्टर पर घर जा रहे व्यक्ति को गोलियां मारने वाले शूटर्स को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंधी जानकारी देते हुए एसएसपी मुखविंदर सिंह भुल्ला ने बताया कि गांव अठोला के गुरमेज सिंह, जो दिन दिहाड़े मोटरसाइकिल सवार शूटर्स ने गोली मारी थी, गनीमत रही कि उनकी जान नहीं गई। वारदात को अंजाम देने वाले दो शूटर्स सहित गिरोह के तीन लोगों को गिरफ्तार कर उनके पास से तीन पिस्टल समेत छह रौंद और एक थार गाड़ी बरामद हुई है। पूछताछ में शूटर्स ने बताया कि उनका संपर्क विदेश में बैठे गुरदासपुर निवासी हुसनदीप सिंह और पवित्र सिंह के साथ था, जिन्होंने ही उनको पिस्टल मुहैया करवाए थे। हुसनदीप सिंह के पिता हरविंदर सिंह ने दोनों शूटरों को पनाह दी थी और हुसनदीप सिंह शूटरों को फंडिंग करता था। विजय ने अपनी आईडी से पैसे निकलवाकर दोषियों को दिए थे। एसएसपी ने ये भी बताया कि जांच के दौरान ये भी पता लगा है कि हुसनदीप सिंह और पवित्र सिंह को यूएसए में 21 दिसंबर 2022 को कत्ल करने और कत्ल की कोशिश और फिरौती में शामिल होने को लेकर गिरफ्तार किया था और उसके पास से भारी मात्रा में असलाह बरामद हुआ था। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट। 22/10 एक दोपहरे के करीब अठौले पिंड दे विच थाना लंबड़ा च एक वारदात हुई सी, जिदे विच एक गोशा जिहड़ा लड़का सीगा वो खेतों तो वापस घर आ रहा सी ट्रैक्टर ते, उहदे उत्ते शूट आउट किया गया सीगा। उहनूं मारन की नीयत दे नाल उत्ते पंज गोलियां चलाईआं गईआं सी, जिस चों तीन उहदे लगीआं सीगीआं, पर विद द ग्रेस ऑफ गॉड जिहड़ा उह बच गया। उहदे विच जिहड़ा असी केस रजिस्टर करके एसपी डी मनप्रीत जी, इन्हां दी एसपी डी साहब, डीएसपी डी साहब, एसएचओ लंबड़ा और सीएई इंचार्ज जिहड़े पुष्प बाली, इन्हां दी एक टीम बनाई सीगी, जो इहदे विच अज बड़ी कामयाबी मिली है, जिहदे विच असी दो मेन शूटर और इन्हां नूं जिहड़ा सपोर्ट मुहैया कराउण वाले तीन बंदे, टोटल पंज बंदे जिहड़े अरैसट किए ने, जिन्हां दे कोलों तीन जिहड़े आ पिस्टल जिहड़े वारदात च वरते गए सी उह वी पिस्टल बरामद होए ने और एक मोटरसाइकिल बरामद होया इन्हां दे कोलों, एक इन्हां दे कोलों जिहड़ी आ थार गड्डी जिहड़ी आ उह बरामद कीती गई है। सो उस दिन जिस दिन इन्हां ने वारदात कीती सीगी, उस दिन वारदात करके उस तों बाद दे विच चंडीगढ़ चले गए सीगे जिहड़े दोनों शूटर ने, उह चंडीगढ़ उत्थे इन्हां नूं जिहड़ा चंडीगढ़ पुलिस ने अरैसट कर लिया सीगा। और उस तो बाद साड़ी जिहड़ी तफ्तीश चल रही सी, उह तफ्तीश दे विच असी इस पॉइंट ते पहुंचे जो सानूं पता लगा, उस तो बाद पता लगा वी इह जिहड़ा शूटर आ इन्हां नूं एक हुसनदीप नाम का लड़का आ शाहबाद पिंड थाणा रंगण नंगल बटाला का, उन्हें इन्हां नूं फरौती दित्ती सी वी इस बंदे नूं मारन दी, जो उसका फादर भी जिहड़ा हुसनदीप का उन्हूं अरैसट किया, एक उहदा नौकर अरैसट किया। वह दोनों इस करके अरैसट होए जिहड़े उन्हें पैसे ट्रांसफर किए थे आपदे थ्रू मनी एक्सचेंज, उन्होंने नौकर तो ये फादर जेडे आपकी आइडेंटिटी दे के उन्होंने लैके आए थे और उ पैसे उन्होंने इन शूटर दिते से। सो मुढ़ली तफ्तीश के जोड़े पांच बंदे असी अरैसट कर ले, तीन पिस्टल इतने बरामद हो चुके हैं, एक चंडीगढ़ पुलिस को बरामद हो चुके हैं। ये एक अमन नाम का लड़का जोड़ा ये भी पहला एक महीना पहला इन्हों इस बारे फरौती दी गई सी और एक महीना पहला इन्होंने घर दो बारी आके गए हैं और उदो ये कार से आए थे, उन्होंने काफ़ी कोशिश की पर उदो लड़का मिलया नहीं गा, ये पांच जने आए से उदो वापस चले गए। और एक होर इन्हों की पूछगिछ सामने आई है, एक ब्यास पिंड के कोल भी इन्होंने एक बंदे नूं मारन लई गए थे पर वो लकीली उस दिन इन्हों का पिस्टल नहीं चलिया तो वो बच गया। सो इन्ह पंजां जणिआं नूं अरैसट करके ये सारा केस जिहड़ा आ वह असी हल कर लिया और वारदात जिहड़ा वरत्या गया पिस्टल है वह भी बरामद कर लिया। जिहड़ा हुसनदीप है और एक पवित्र नाँ का लड़का है जिहड़ा घुमान का, ये दोनों इन्हों कॉलां करके फरौती दे रहे थे, यह जहाँ वारदात कराने लई कह रहे थे। हुसनदीप के नाल जिहड़े बंदे ने इन्हां दे आपस दे विच इकट्ठे केस दर्ज सीगे, एक दूजे नूं इस करके जानदे सी। हरमिलन बैंस ने एशियन गेम्स में 1500 मीटर व 800 मीटर में सिल्वर मेडल देश के नाम किया। हरमिलन बैंस हंसराज महिला महाविद्यालय जालंधर में एमए इंग्लिश की छात्रा है। एचएमवी कॉलेज पहुंचने पर हरमिलन बैंस का भव्य स्वागत किया गया। इस अवसर पर लोकल एडवाइजरी कमेटी के चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड एनके सूद, अरुणिमा सूद, वाई के सूद, कुंदन लाल अग्रवाल, सुरेंद्र सेठ और सुधीर शर्मा विशेष तौर पर उपस्थित रहे। ढोल की थाप पर हरमिलन का स्वागत किया गया।
हरमिलन के माता पिता भी उनके साथ थे। इस दौरान एचएमवी के प्रांगण में विशेष प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। प्राचार्य डॉक्टर श्रीमती अजय सरीन ने प्लांट्स व फुलकारी भेंट कर उसका स्वागत किया। हरमिलन बैंस की परफॉर्मेंस की याद को तरोताजा रखने के लिए एक पौधा भी लगाया गया। हरमिलन ने भावुक होते हुए कहा कि एचएमवी आने पर इतने भव्य स्वागत से वे काफी खुश हैं। इस दौरान हरमिलन ने ढोल की थाप पर भांगड़ा भी डाला, तो वहीं प्राचार्य ने डीएवी प्रबंधकत्री समिति के प्रधान पद्मश्री डॉक्टर पूनम सूरी की निरंतर सपोर्ट के लिए उनका धन्यवाद किया। उन्होंने स्पोर्टर्स विभाग के फैकल्टी सदस्यों डॉक्टर नवनीत, रमनदीप कौर और प्रगति को भी बधाई दी। इस दौरान मंच संचालन डॉक्टर अंजना भाटिया ने किया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत के साथ कुश चावला की रिपोर्ट। पहली मेरी एडमिशन तो बाद मैं एडमिशन रिसेंटली ली इस कॉलेज में, तो मेरी फर्स्ट विजिट सी तो कॉलेज ने ना कोऑपरेट किया, मैनू अलाउ किया इतों बहर रहने लिए। तो जिदा साढ़े यूजली कैंप्स रग लगते हैं, असी कदें भी एक थान पर रह के ट्रेनिंग नहीं करते, उस कॉलेज ने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया। तो अज मैं आई ना, ये कॉलेज मैं लगा ही नहीं कि मैं पहली बार आई हाँ, इन्ना प्यार सब ने वेलकम किया। जिन्हें स्टूडेंट से मैंने कभी इधर ना लगा ही नहीं कि पहली बार मिली हाँ, स्टाफ ने मैनू पुत्र कहे बिना कभी गल नहीं की, तो मैं उस चीज़ इन्नी उन्होंने कंफर्टेबल हो गई। तो मेरा बहुत ज़्यादा थैंक यू इस कॉलेज में, तो मैं अपने बहुत लकी समझती कि मैं इस कॉलेज की पार्ट हाँ। एशियन खेडों के औंकड़ा का सामना करना, सब तो पहला तो अगर पिछले साल की गल की जाए नैशनल रिकॉर्ड बनाने बाद मैं इंजरी हो गई, जिदे करके मैं पूरा एक साल ट्रैक तो ऑफ रही। उसके बाद मैनू इस कॉलेज ने बिलीव किया कि मैं दोबारा आऊँगी, क्योंकि मेरी पहला जिस यूनिवर्सिटी के वो बिलीव नहीं रहा मेरे उत्ते। तो इस यूनिवर्सिटी ने, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी ने, एच एम बी कॉलेज ने मेरे ना बिलीव किया कि मैंने अपने एडमिशन भी दी अपने कॉलेज से, पूरा सपोर्ट भी किया। ऑपरेशन तो बाद इस स्टेज पर आना एक चैलेंज सी मेरे लिए। एशियन गेम लिए मैं पिछले 15 सालों तो तैयारी कर रही थी, तो एक साल इंजरी करके मेरा एक खत्म भी हो सकता सी, पर जो दे विच रीहैब होया, उदे विच जो औकड़ा आईया, वह कितने ना कि मैं जिस कॉलेज जाके भुल गई। अगले गोल केड़े ने तुहाडे? अगले अपकमिंग ओलंपिक्स से वर्ल्ड चैंपियनशिप आ रही है, उदी तैयारी है, तो आशा है कि उत्थे भी मैडल लेके। साढ़े घर के जो डे वन तो यही रौला सी कि एशियन गेम्स, जो मैं मैडल लैके रूम जाके बैठी तो मैंने इदा होया कि 5 दिन की खेड सी, 15 साल का रौला सी, तो इदा हो रहा कि रात खत्म ना हो, मैं हूँ बयान नहीं कर सकती। अज हंसराज महिला महाविद्यालय के विहड़े के एक बार फिर खुशियाँ और खेड़ियां का माहौल बनया है, क्योंकि साड़ी अपनी पुत्री हरमिलन बैंस 2 मैडल्स एशियन गेम्स के जीत के अपने विहड़े विच आई है। ये पुत्री साढ़े इत्थे पोस्ट ग्रैजुएशन कर रही है इंग्लिश डिपार्टमेंट के, और ये जेडे मैडल्स जीत के आई है 800 मीटर और 1500 मीटर रेस के, साडे लिए बहुत बहुत मान का एक कारण है। ये मैं पूरे दे पूरे फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट नू, मैडम नवनीत नू, मैडम रमन नू बहुत बहुत मुबारकबाद दिनी हाँ कि उन्होंने इस बच्चे की बेहतरीन ट्रेनिंग की, बेहतरीन सपोर्ट और गाइडेंस दी, जिदे सदके हंसराज महिला महाविद्यालय की एल्यूमनाए दे विच तां एक नाम जुड़ेगा ही जुड़ेगा आने वाले दिनों दे विच, बट अज ये कुड़ी हरमिलन साड़ी बच्चियों लिए बहुत मोटिवेशन और इंस्पीरेशन लैके आई है। ये नाल ही नाल ये माता पिता भी इतने आए हैं जिन्हों का कि स्पोर्ट्स के अपना एक नाम है, और जिमें कि असी कहने कि जे गुड़ती जिहड़ी है वह यहोजे माँ बाप की दिती होए जिन्होंने कि आप बहुत सारे मैडल जीते होन, तां ये यकीनन है कि बच्चे ओह तरह का ही प्रदर्शन करेंगे। सो अज इस मौके दे उते हरमिलन नू बहुत बहुत मुबारकबाद दिंदे होए ना सिर्फ असी बहुत ज़्यादा मान महसूस कर रहे हैं, बल्कि मेरी हमेशा एक कोशिश होंदी है कि एहो जे बच्चियां दा अक्स जिहड़ा है उन्हां दी इंस्टीट्यूशन दे विच हमेशा बनिया रहे। असी एक पौधा लगाया है हरमिलन दे नाम दा, और वो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट दे बाहर ही लगेगा, ताकि आंदे जांदे हर
प्लेयर उस पौधे नू देख सके और उदे तो इंस्पीरेशन लै सके कि मैं भी हरमिलन बैंस वर्गी बनना है। सो एक बारी फिर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर साहब न, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के डायरैक्टर स्पोर्ट्स न, हंसराज महिला महाविद्यालय के फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट न, और सब तो वध डीएवी कॉलेज मैनेजिंग कमेटी के प्रधान डॉक्टर पूनम सूरी न, लोकल एडवाइजरी कमेटी के चेयरमैन जस्टिस सूद न मुबारकबाद देंदे हुए शुक्रिया कहते हुए उन्होंने सारी सपोर्ट और गाइडेंस लई मैं तुहाडा भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हाँ कि मीडिया पार्टनर होने के नाते तुसी साड़ी हर खबर नू जन मानस तक लेके जाते हो ताकि होर बच्चियां नू इनकरेजमेंट मिल सके, इंस्पिरेशन मिल सके। अमनदीप सिंह बैंस, इंटरनेशनल स्ट्रीट है। आज एचएमवी कॉलेज में पहुंचे हैं, क्या कहना? हमारी बेटी यहाँ आई, एमए इंग्लिश में है, फर्स्ट ईयर में, वो एशियन गेम में अभी जो लेटेस्ट हुई है 19वीं एशियन गेम चाइना में, वहाँ 2 सिल्वर 800 और 1500 सिल्वर मेडल लेके आई। मैं 1500 मीटर रेस भी करता, भाई मेरी 800 कर दी, उन्हें दोनों की। सर पहले फादर ने मेडल जितया, फिर मदर ने जितया, आज बेटी ने मेडल जितया, कितना फख्र महसूस हो रहा, कितनी खुशी महसूस हो रही है इस चीज़ को लेकर? मैं कहा जी पूछो ना, जो ऐसी नहीं कर सके ना बेटी ने कर, मैं जो चाहता सी असी ता ही बेटी नू कराई सी, वे पुत मैं नहीं वो कर सकया, तू वो करके दिखा, तो उन्हें किया। जय माँ चिंतपुर्णी वेलफेयर सोसाइटी की ओर से न्यू गोविंद नगर नज़दीक गुजा पीर जालंधर में 15वां वार्षिक जागरण बड़ी ही श्रद्धा भाव से करवाया गया, जिसमें आम आदमी पार्टी की प्रदेश सचिव एवं पंजाब कंटेनर बोर्ड एंड वेयरहाउस की चेयरमैन राजविंदर कौर थियाड़ा, पूर्व विधायक कृष्णदेव भंडारी, आप नेता काकू आलूवालिया, पूर्व पार्षद दीपक शारदा, गुरजिंदर सिंह, आम आदमी पार्टी जालंधर के लोकसभा इंचार्ज अश्विनी अग्रवाल बिल्ला, आम आदमी पार्टी यूथ विंग के जिला प्रधान डॉक्टर अमित कुमार शर्मा, कुलदीप शारदा, पवन कुमार ने बतौर मुख्य अतिथि शामिल होकर माथा टेक आशीर्वाद प्राप्त किया। इस दौरान सोसाइटी की ओर से आए हुए गणमान्यों को माँ की चुनरी भेंट कर सम्मानित भी किया गया। इस मौके पर मनीष सैनी, दीपक प्रधान, नरेंद्र सिंह, हरीश शर्मा, अमरीक सिंह नोनी, कैप्टन वीरा, ईशान सहज, विनोद कुमार, मनीष कुमार, चमन लाल, वरुण सैनी सहित समूह मोहल्ला निवासी शामिल रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। सोचना कि हमें नाचना नहीं आता, क्योंकि हम कभी किसी शादी में जा रहे हैं ना, तो ढंग से नाचने वाले को कोई नहीं देखता। जो भेड़क से नाचता है ना, जिन्होंने नचना नहीं आता, सारे देखते जो कितना नचता। और भगवान भी ऐसे ही, ये ऐसे नहीं लीजिएगे, उठाओ दोनों हाथ मेरा, बनाओ तो मुर्मू के साथ मेरा खड़े होने दो, कितने फिर अपनी अपनी जगह पर खड़े होकर कोई बात नहीं, कहीं ये कदे नहीं कहना तू खड़ी होते मैं खड़े हूँ। महादेवा बोलो, महादेवा अच्छा, मैं थोड़ी सुन के आपके पांव नहीं थिरकते आपके, मेरे लिए उड़ जाइए जरा, जो मुझसे प्यार करता है उड़ जाए।
पिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय आदर्श नगर की ओर से श्री देवी तालाब मंदिर परिसर स्थित आत्मा से परमात्मा का मिलन कैसे होता है संबंधी प्रदर्शनी लगाई गई, जिसमें बताया गया कि राज योग ध्यान द्वारा सर्व समस्याओं का समाधान किस प्रकार से किया जा सकता है। इस दौरान अलग अलग प्रयोगों और योगी क्रियाओं संबंधी भी जानकारी दी गई। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत के साथ कुश चावला की रिपोर्ट। इस आध्यात्मिक चित्र प्रदर्शनी का उद्देश्य है जनमानस में आध्यात्मिक जागृति लाना। जैसे कि सारी दुनिया भगवान को याद करती है, अलग अलग स्थानों पर तीर्थ यात्रा करती है, पर इस संस्था ये बताती है उस भगवान का यथार्थ परिचय और यथार्थ सच्चा ज्ञान। और हमारी ये संस्था 1936 से ये फ्री ऑफ कॉस्ट काम करती है। तो दुनिया में अनेक प्रकार के योग प्रचलित हैं, पर सभी योगों में योगों का राजा भारत का प्राचीन सहज राजयोग हमारी ये संस्था सारी दुनिया को कराती है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप सभी से हार्दिक निमंत्रण है कि आप सभी इस धरा पर आए हुए भगवान को साकार रूप में मिलने के लिए हमारी संस्था से जुड़े प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय। ओम शांति, धन्यवाद। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर के पावन दरबार में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया। इस भजन संध्या में कौशल लखाइन पार्टी ने गणेश वंदना के साथ भजन संध्या की शुरुआत की। उन्होंने माता की भेंटों का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को झूमने पर विवश किया। इस मौके पर श्री देवी तालाब मंदिर के कैशियर पविंदर बहल, फाउंडर मेंबर सुदर्शन ज्योति, साधुराम कालिया, सेवादार मास्टर हरिचंद, शिव सैगल, कपिल सैगल ने गायक कलाकारों को मंदिर का स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत के साथ कुश चावला की रिपोर्ट। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर परिसर स्थित ट्रस्ट महाकाली मंदिर में भी साप्ताहिक भजन संध्या करवाई गई। इस भजन संध्या में गायक विजय कौड़ा एंड पार्टी ने मां की महिमा का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को मंत्रमुग्ध किया। इस अवसर पर नरेंद्र सहजपाल, योगेश्वर शर्मा, अशोक सोबती, चंद्र मोहन ढींगरा, दिनेश कुमार, विजय कौड़ा, अशोक शीतल, राजकुमार सहगल, संजीव साहनी, रमन ढल्ला, किरण कुमार, प्रवीण लक्की, गोवर्धन गोंदी, राजेंद्र कपूर, राजेश शर्मा, यश प्रभाकर, ब्रज प्रभाकर, सोहनलाल सारथी, राजेंद्र कपूर सहित मां भक्त मौजूद रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत के साथ कुश चावला की रिपोर्ट। Yeah.
बाराबंद में हलचल की गतिविधियों पर एक नजर फिर से। जालंधर के खिंगरा गेट क्षेत्र के पास एक खंभे में लगी आग, जानी नुकसान से रहा बचाव। श्री गुरु रामदास जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर सचखंड श्री दरबार साहिब में हुई आतिशबाजी, उमड़ा संगतों का सैलाब। जालंधर के लांबड़ा में एक व्यक्ति को गोलियां मारने वाले दो शूटर्स सहित गिरोह के तीन लोगों को पुलिस ने किया काबू, तीन पिस्तौल, छह रौंद, एक थार गाड़ी की बरामद। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।